وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وعلى سائر الصحابة والتابعين أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى وتبارك في القرآن المجيد والفرقان الحميد تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سارے مل کے پڑھیے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله معزز و محتشم حاضرین میں اور آپ ایک ایسی محفل اور مجلس میں موجود ہیں جو یقیناً ہمیں موت کو یاد کروانے والی ہے میری نظر میں میرے ناقص علم کی روشنی میں جنازے کا موقع ہو کل کا موقع ہو دسواں یا چہلم ہو اس کے تین مقصد ہوا کرتے ہیں انسان کی زندگی کا کوئی بھی کام اگر مقصد سے خالی ہے تو اس کا مقصد ہے کہ آپ دنیا میں کامیابی کی طرف گامزن نہیں ہیں اللہ رب العزت نے انسان کی تخلیق کو بھی مقصد کے ساتھ بیان فرمایا ہے وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ کہ انسان اور جن کی تخلیق کا واحد مقصد رب نے بیان فرمایا ہے کہ میری عبادت کرنا ہے اب عبادت کرنا یہاں وسیع تر مفہوم میں بیان ہوا ہے نماز روزہ حج زکوٰۃ حقوق اللہ یہ عین عبادات ہیں لیکن اس کے ساتھ ساتھ ماں باپ کی خدمت کرنا بیوی بچوں کے ساتھ حسن سلوک کرنا ہمسایوں کے حقوق ادا کرنا رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی کرنا حق حلال کا کاروبار کرنا کسی کو تکلیف نہ دینا محبت کرنا اخوت اور بھائی چارے کو فروغ دینا یہ سارے وہ اعمال ہیں جسے میرا رب عبادت کا درجہ عطا فرماتا ہے اب مجھے اور آپ کو اپنی زندگی میں ہر وہ کام کرنا ہے یوں سمجھ لیجئے عبادت کہتے ہیں ہر اس کام کو جس کے کرنے کا رب اور اس کا رسول حکم ارشاد فرما دے اور عبادت کہتے ہیں ہر اس کام سے بچنے کو جس سے رب اور اس کا رسول منع فرما دے کرنے والے کام آپ کرنے شروع کر دیجئے بچنے والوں کام آپ چھوڑ دیجئے میں رب آپ کے نامہ اعمال میں عبادت لکھتا چلا جائے گا اب مجھے اور آپ کو اپنی زندگی میں ایک ایک لمحہ عبادت کے ساتھ متصف کرنا ہے عبادت کے ساتھ شامل کرنا ہے عبادت سمجھ کے گزارنا ہے اب یہاں اور میں اور آپ یہاں تشریف لائے ہیں حاضر ہوئے ہیں اس کا بھی مقصد ہے پہلا مقصد ایصال ثواب کرنا ہے اللہ رب العزت کے محبوب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اے میرے صحابہ قبر کی دو کیفیات ہوتی ہیں قبر یا تو جنت کے باغات میں سے باغ ہوتی ہے یا دوزخ کے گڑوں میں سے گڑا ہوتی ہے جب ہمارا کوئی پیارا اس دنیا سے رخصت ہوتا ہے کل نفس ذائقۃ الموت کا پیغام آتا ہے اللہ کی آواز پہ لبیک کہتا ہے اس کے جسم سے روح پرواز کرتی ہے اب رب کی جناب میں حاضر ہوتا ہے رب اس کے اعمال کے مطابق فیصلہ کرتا ہے اگر خدا نخواستہ ہمارے اعمال کی وجہ سے ہماری قبر دوسری کیفیت میں چلی جائے دوزخ کے گڑوں میں سے گڑا بن جائے جب ہم اس طرح کے محافل سجاتے ہیں ہم میلاد مناتے ہیں ہم ختم کل کرتے ہیں ہم ایصال ثواب کی محافل سجاتے ہیں تو اللہ رب العزت ان محافل کا صدقہ جانے والے کے گناہوں کو معاف کرتا ہے اور اسے دوسری کیفیت سے نکال کے پہلی کیفیت جنت کے باغات میں سے باغ میں جگہ عطا فرماتا ہے لیکن اگر خوش قسمتی سے انسان اپنی زندگی کو رب کی رضا کے مطابق گزارتا ہے انسان اپنی زندگی کو اللہ کے حبیب آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبی علی طیب و ثنا کے حکم کے مطابق گزارتا ہے تو یقیناً اس کی قبر
पहले ही पहले दर्जे पे है, जन्नत के बागात में से बाग है। फिर सवाल पैदा हो सकता है, फिर इन महाफिल का क्या फायदा है? कब्र की जो कैफियत है ना मैं जानता हूँ ना आप जानते हैं, रब जानता है, रब का रसूल जानता है। मेरा और आपका ये फर्ज बनता है, हम अपने प्यारों को जब दुनिया से रुखसत हों, हम तोहफे के तौर पे कुरान की तिलावत करके भेजें, हुजूर अली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात अकदस पर दरूद व सलाम के नजराने भेजें। अगर दूसरी कैफियत है वो बदल के पहली कैफियत हो जाती है। अगर पहली कैफियत है तो रब उसके दरजात में मजीद बुलंदी अता फरमा देता। जन्नत के आठ दरजात हैं, आठ दरजात। अब मुझे तो नहीं पता या आपको तो नहीं पता, हमारा प्यारा, हमारी माँ, हमारा बाप, हमारा बहन, हमारी भाई, जो भी इस दुनिया से रुखसत हुआ है वो किस दर्जे में है। हम इस साले सवाब करते जाएंगे, अल्लाह दरजात में मजीद बुलंदी अता फरमा देगा। पहला मकसद है, इस तरह की तकारीब में हम रोज जाते हैं, सुबह शाम हमारा आना जाना है। पहला मकसद इसाले सवाब करना है। एक है हमारे नजदीक ये होता है कि वो मेरे बाप के जनाजे पाया, चलो मैं भी चला जाता हूं। हम ये रिवायत रिवायतन जाते हैं, वो आया खुशी में शामिल हुआ तो मैं भी खुशी में शामिल हो जाता हूं, वो गम में शामिल हुआ तो मैं भी गम में शामिल हो जाता हूं। ये मकसद दुनियावी एतबार से तो दुरुस्त हो सकता है लेकिन दीनी और उखरवी लिहाज से कभी भी दुरुस्त नहीं है। हजूर अली सलातो वसलाम ने मौत के हवाले से जितने फरामीन इरशाद फरमाए हैं उनकी रोशनी में उलमा ने यह तय किया है, इन मवाकों के तीन मकसद होते हैं। पहला इसाले सवाब है, मैंने अर्ज कर दिया है। दूसरा, अपने करीबी रिश्तेदार दोस्त अहबाब के गम में शरीक होना, यह दूसरा दीनी मकसद है। ये दुनियावी मकसद भी है लेकिन ये दीनी मकसद भी है, क्योंकि इस्लाम भी हमें तालीमात देता है, खुशी में जब तक बुलाया ना जाए, जब तक दावत ना आए, आपको शरीक नहीं होना चाहिए। यह अखलाक के तकाजों के खिलाफ है। लेकिन गम में बुलाने का इंतजार नहीं करना है, दावत का इंतजार नहीं करना है, बल्कि खुद जाके अपने दीनी भाई, रिश्तेदार, दोस्त अहबाब के गम में शरीक होना है, उसे हौसला देना है, उसे सबर की तलकीन करना है, रब की रजा में राजी रहने का दर्स देना है, उसे अपना कंधा पेश करना है ताकि उसे हौसला महसूस हो कि ये जो आजमाइश आई है, ये जो मुश्किल वक्त है, अल्लाह रब्बुल इज्जत कभी दे के आजमाता है, कभी लेके आजमाता है, इसलिए ये आजमाइश का वक्त है। माँ बाप का चले जाना ये आजमाइश है, माँ बाप के सामने औलाद का चले जाना ये उससे बड़ी आजमाइश है। इन आजमाइशों में हमें अपने साथियों की, दोस्तों की, रिश्तेदारों की, अहले मोहल्ला की, अहले गांव की जरूरत होती है। जब वो दुआ देते हैं, थपकी देते हैं, मेरा मालिक हमें सब्र करने की तौफीक अता फरमा देता है। दूसरा मकसद, गम में शरीक होना है। तीसरा और सबसे अहम मकसद, जो मेरे नजदीक पहले दोनों मकासद की निस्बत ज्यादा अहम है, वो ये है कि इस तेज रफ्तार जिंदगी में चंद लम्हात इकट्ठे बैठ के अपनी मौत को भी याद करना है। अगर आज हमारा कोई प्यारा दुनिया से चला गया है तो कहना मैंने नहीं जाना, अगर आज किसी की मां गई है तो क्या उसने नहीं जाना है। ये मुझे और आपको तयन करना है, और ये मवाके हमें सिर्फ याद दहानी के लिए होते हैं कि अगर तुम्हारा बाप गया है, मां गई है, या माँ बाप के सामने बेटा या बेटी गई है, खामद के सामने बीवी गई है, बीवी के सामने खामद गया है, बहन के सामने भाई गया है, भाई के सामने बहन गई है, तो ये याद दहानी करवाने के लिए है। जिंदगी रब की अमानत है और इसे देने का इख्तियार भी रब के पास है, लेने का इख्तियार भी रब के पास है। और ये जो हमारे जहन में मुगालता है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने पहले क्योंकि बाप भेजा है, पहले माँ आई है, पहले बड़ा भाई आया है, जाना भी इसी तरतीब के साथ है। मेरे अजीज दोस्तों, बुजुर्गो, ये ऐसा मुगालता है जो अल्लाह रब्बुल इज्जत सुबह शाम हमारी आंखों के सामने गलत करार देता है, क्योंकि अल्लाह ने आने की तरतीब तो रखी है लेकिन जाने की कोई तरतीब नहीं। जवान औलाद को बूढ़े मां बाप अपने कंधों पे उठाते हैं, मनु मट्टी के तले दफन करते हैं। मेरे और आपके नजदीक तो यही है कि मरता है इंसान बूढ़ा होके, बाल जब सफेद हो जाते हैं फिर उस वक्त मरता है।
मैं जिस कैफियत में हूं, सेहत भी है, जवानी भी है, तंदुरुस्ती भी है, तो मेरा तो ख्याल यही होगा कि मैंने नहीं मरना। जब उम्र डलना शुरू होगी, कमजोरी आएगी, जोफ आएगा, बुढ़ापा आएगा, कमर झुकना शुरू हो जाएगी, फिर इंसान ये ख्याल करता है चलो अब मैं वो अमाल करना शुरू कर दूं जो मुझे अल्लाह ने मोहलत दी है। हमें सोचना है, हमें समझना है, हमें अपनी समझ का तयन करना है। रूह और जिस्म का रिश्ता बाकी है, हमारे रगों में खून दौड़ रहा है, सांसें चल रही हैं, अल्लाह की मोहलत मौजूद है, फिर हमें वापस लौटना है उस मुकाम पे जिस मुकाम पे खड़े रहने का रब और उसके रसूल ने हुक्म इरशाद फरमाया। आयत करीमा मैंने दो तिलावत की हैं, सूरतुल मुल्क की पहली दो आयत। पहली आयत में अल्लाह रब्बुल इज्जत अपना तारुफ पेश कर रहा है, और सिर्फ ये तारुफ, अल्लाह को अपने तारुफ करवाने की जरूरत नहीं है, ये हर चीज दुनिया में है जो हम देखते हैं ये उसी का तो तारुफ है, लेकिन इंसान की समझ सोच क्योंकि अल्लाह ने तख्लीक की है वो बेहतर समझता है, तो उसने अपना तारुफ करवाया है। तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क वहुआ अला कुल्ली शैइन कदीर, मुनज़्ज़ो बरतर है वो पाक जात जिसके कब्जा कुदरत में तमाम जहानों की बादशाही है। वहुआ अला कुल्ली शैइन कदीर, और बादशाही कैसी है कि हर चीज पे वो कादिर है, वो कुन कहता है तो हो जाता है, उसे कोई लंबे चौड़े काम करने की जरूरत नहीं है। वो अहकमुल हाकमीन है, वो रब्बुल आलमीन है, वो कुन कहता है फयाकून होता है। इसलिए अल्लाह ने तारुफ करवा दिया क्योंकि जो आने वाला मजमून है, जो पैगाम है, वो इंसान के दिल तक पहुंचाना मकसूद था। अल्लाह ने इरशाद फरमाया वही वो जात है जिसके कब्जा कुदरत में तमाम जहानों की बादशाही है, वो हर चीज पे कादिर है, और वही वो जात है अल्लज़ी खलकल मौता वल हयाता लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, वही वो जात है जो मौत को पैदा करने वाला है, वही वो जात है जो जिंदगी को पैदा करने वाला है। मौत और जिंदगी, मौत और हयात को पैदा करने का मकसद भी बयान फरमा दिया, लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, ताकि तुम लोगों को आजमाया जाए तुम में से अहसन खूबसूरत अमाल कौन सर अंजाम देता। अब यहां पे अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इंसान की पहले मौत को बयान फरमाया है, मेरे और आपके नजदीक पहले जिंदगी होती है, लेकिन अल्लाह ने यह हकीकत समझाई है नहीं, पहले मौत है। जो मौत को याद रखेगा, जो मौत को पेशे नजर रखेगा, जो मौत को हक मानेगा, उसके मुताबिक तैयारी करेगा, कब्र को सामने रखेगा, फिर वो खूबसूरत जिंदगी गुजार सकता है। जब आप खूबसूरत जिंदगी गुजारेंगे, रब की आजमाइश में पूरा उतरेंगे, रब जिस तरह आपका इम्तिहान ले रहा है उस इम्तिहान में सुरखरू होंगे, बदले में रिवार्ड के तौर पर, इनाम के तौर पर अल्लाह रब्बुल इज्जत कब्र में आपको मोहम्मद रसूलल्लाह का दीदार अता फरमाए। मुझे और आपको फिर अमाल ऐसे करने चाहिए जब कल क्यामत वाले दिन या उससे पहले कब्र में रसूलुल्लाह तशरीफ लाएं, तो हम शर्मिंदा होने की बजाय खड़े होके दिल पे हाथ रख के हजूर अली सलातो सलाम की जनाब में दुरूद व सलाम का नजराना पेश कर सके। हजूर अली सलातो सलाम के सहाबी खलीफा अमीरुल मोमिनीन खलीफतुल मुस्लिमीन दामाद रसूल हजरत सैयदना उस्मान गनी ज़ुन्नूरैन का मामूल था, जब भी कब्रिस्तान से गुजरते थे तो आप ज़ारो कतार रोना शुरू कर देते थे, आपकी हिचकी बन जाती थी, दाढ़ी मुबारक तर हो जाती थी। और हजरत सैयदना उस्मान गनी ज़ुन्नूरैन वो शख्सियत हैं जिन्हें बहुत सारे एजाजात हासिल हैं। हजूर अलैहिस्सलाम ने मुतअद्दद बार जन्नत की बशारत अता फरमाई है, हजूर अलैहिस्सलाम के दामाद हैं, हजूर के सहाबी हैं, हजूर अलैहिस्सलाम के नायब हैं, खलीफा हैं, अमीर हैं मुसलमानों के, ये सारे एजाजात के बावजूद वो जब भी कब्रिस्तान से गुजरते थे ज़ारो कतार रोना शुरू कर देते थे। आपके जो साथी थे, दोस्त, से पूछते थे कि हजरत रोते क्यों हैं, आपको तो अल्लाह के रसूल ने जन्नत की बशारत अता फरमाई है और एक मतवा से ज़ायद दफा अता फरमाई है। आपने इरशाद फरमाया मैंने रसूलुल्लाह की जुबान से सुना है कबर आखिरत की मनाजिल में से पहली मंजिल है, जो यहाँ कामयाब हो गया वो वहां हशर में कामयाब हो गया, जो यहाँ नाकाम हो गया वो हशर में नाकाम। इसलिए हजूर ने इरशाद फरमाया अकलमंद इंसान वो है जो मरने से पहले पहले कबर की तैयारी कर लेता है, मरने की तैयारी कर लेता है। इसलिए मुझे और आपको अपने आप को देखना है,
मुझे और आपको अपना तजजिया करना है, अपनी जात को परखना है, अपना मुहासिबा करना है, और ताकि हम उस नतीजे तक पहुंच सकें कि जिस नतीजे तक रब और उसका रसूल पहुंचाना चाहता है। आखिरी बात अर्ज कर देता हूं, लियबलुअकुम अय्युकुम अहसनु अमला। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मौत और हयात इसलिए पैदा की है ताकि वो आजमाए हम में से अच्छे आमाल कौन करता है। कसरत के आमाल का जिक्र नहीं है, अच्छे आमाल कौन करता है, हुस्ने नीयत किसकी अच्छी है। एक बंदा है वो 1 करोड़ रुपया सदका करता है, लेकिन साथ वो दिखावा करता है, साथ वो लोगों के सामने ऐलान करता है, वो शेखियां बिखेरता है, वो लोगों के सामने इतरा इतरा के कहता है उस इंसान को मैंने मदद की है। दूसरी तरफ वो इंसान है जो 10 रुपया सदका करता है, लेकिन उसकी नीयत खालिस है, वो छुप के सदका करता है, रब के रजा के हसूल के लिए करता है। हदीस हमें बताती है वो 10 रुपया 1 लाख या 1 करोड़ से सबकत ले जाता है। हजूर ने इरशाद फरमाया क़यामत का दिन होगा, 3 लोगों को रब के हजूर पेश किया जाएगा। सबसे पहले कारी कुरान आएगा, हाफिज कुरान आएगा, आलम दीन आएगा। दूसरे नंबर पे सखी आएगा, माल दौलत लुटाने वाला आएगा, लोगों के ऊपर खर्च करने वाला आएगा। तीसरे नंबर पे शहीद आएगा, जान का नजराना पेश करने वाला आएगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत हुक्म इरशाद फरमाएगा, तीनों को उठाओ जहन्नम में फेंक दो। वो अर्ज करेंगे मालिक मैं सारी जिंदगी कुरान की तिलावत करता रहा, सारी जिंदगी वाज करता रहा, सारी जिंदगी तबलीग करता रहा, सारी जिंदगी लोगों को कुरान के साथ जोड़ता रहा, मालिक ये इनाम है, ये सिला है, मुझे उठा के जहन्नम में फेंका जा रहा है। रब इरशाद फरमाएगा दुनिया में तेरे दिल में यह ख्याल था तो मेरी रजा के हसूल के लिए नहीं, खालिसतन तेरी नीयत दुरुस्त नहीं थी तो सिर्फ लोगों के सामने कारी कुरान कहलाने के लिए, वाइज शरीफ बयान कहलाने के लिए, पीर साहब कहलाने के लिए, खतीब साहब कहलाने के लिए ये सारी जिंदगी तबलीग और वाज करता रहा है। इसलिए दुनिया में मैंने तुझे अजर दिया है, जब तुम मरा था उस वक्त लोग कहते थे कारी कुरान इससे बढ़ के नहीं है, कितनी खूबसूरत आवाज है, कितना दिल नशीन बयान है, कितनी खूबसूरत तकरीर करता है, लोगों के सामने तेरी वाह वाह हो गई है, लोगों के सामने तुझे मैंने इनाम दे दिया है, अब मेरे पास तेरे लिए कोई इनाम नहीं है, उठाओ फरिश्तों का हुक्म होता है जहन्नम में फेंको, फेंक दिया जाता है। सखी आता है, माल दौलत खर्च करने वाला आता है, मालिक मैं तो गरीबों पे खर्च करता रहा, बेवाओं का सहारा बनता रहा, यतीमों की दस्तगीरी करता रहा, गरीबों का मावा बनता रहा, मेरे लिए इनाम। अल्लाह इरशाद फरमाएगा तूने खर्च सिर्फ इसलिए किया था, लोग हैं कितना बड़ा सखी है, इससे बढ़ के सखी कोई नहीं है। जो इंसान इसके दरवाजे पे जाता है कभी खाली वापस नहीं लौटा, दुनिया में तेरा डंका मैंने बजवाया है, लोगों में तू मशहूर हुआ है, लोग ये कहते थे इससे बढ़ के कोई सखी नहीं है, ऐसा हो गया, अब मेरे पास तेरे लिए कोई इनाम नहीं है। तीसरे नंबर पे शहीद आएगा, जान का नजराना पेश करने वाले आएगा। मेरे दिल में ख्याल ये पैदा हुआ तकरीर तो लोगों के लिए की जा सकती है, लोगों को दिखाने के लिए सखावत तो की जा सकती है, पैसे खर्च किए जा सकते हैं, क्या लोगों को दिखाने के लिए जान का नजराना पेश किया जा सकता है, क्या लोगों को दिखाने के लिए गर्दन कटाई जा सकती है, क्या लोगों को दिखाने के लिए खून बहाया जा सकता है, लेकिन शायद वो कौन लोग होंगे। रब इरशाद फरमाएगा तो दुनिया में सिर्फ इसलिए बहादुरी के जौहर दिखाता रहा है, तो इसलिए नारे मारता रहा है, लोगों पे तकफीर के फतवे लगाता रहा है, और खुद को आशिक रसूल साबित करता रहा है, और खुद को नामूसे रिसालत का मुहाफिज समझता रहा है कि मैं लोगों के सामने वाह वाह करवाऊं, मैं लोगों के सामने खत्मे नबूवत का पहरेदार समझवाऊं, मैंने दुनिया में तुझे अजर दे दिया था, दुनिया में तुमने लोगों को जो चाहा लोगों ने वो समझा, जो तुमने मांगा लोगों ने दिया, तूने जान का नजराना पेश किया, लेकिन पीछे नीयत ये थी कि लोग कहें कितना बहादुर था, लोग कहें कितना सच्चा था, लोग कहें कितना जर्री था, लोग कहें कितना जिगरे वाले था, अब मेरे पास कोई इनाम नहीं है, तीनों को उठा के जहन्नम में फेंक दिया जाए। अब मुझे और आपको अपने गिरेबान में जांग के किसी नतीजे तक पहुंचना है, और नतीजा क्या है, इन महाफिल का मकसद अपनी मौत को याद करना। हजूर ने इरशाद फरमाया जो इंसान दिन में 20 दफा मौत को याद करता है मरेगा वो तबई मौत, लेकिन मेरा रब शहादत का मर्तबा आता फरमाए। लेकिन 20 दफा मौत को याद करने का मकसद ये नहीं है
हम नमाज के बाद जिस तरह तस्बीहात का विर्द करते हैं, दिन के किसी भी हिस्से में बैठें, कहें मौत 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 मौत, जैसे ही 20 का अदद मुकम्मल हुआ मेरी और आपकी जिम्मेदारी खत्म हो गई, मैं और आप अहदा बरा हो गए, अब जन्नत हम पे वाजिब हो गई, ऐसा नहीं है। 20 दफा याद करने का मकसद यह है, इंसान को हर वो काम करना है जिसके करने का रब और उसके रसूल ने हुक्म इरशाद फरमाया है, हर उस काम से बचना है जिससे रब और उसके रसूल ने मना फरमाया है। जब करने वाले काम करना शुरू कर देंगे, बचने वाले काम छोड़ देंगे, जुबान से ना भी कहें मौत मौत मौत, लेकिन मेरा आपका अमल ये गवाही दे रहा है कि मुझे कब्र भी याद है, हशर भी याद है और मौत भी याद है। अल्लाह रब्बुल इज्जत के हुजूर आजिज़ाना दुआ इल्तिजा है, जो मारूजात पेश किए हैं सबसे पहले मुझे अमल की तौफीक अता फरमाए। मौला तेरे फजल व करम से अगर कोई कलमा खैर जुबान से अदा हुआ है अपनी जनाब में कबूल फरमा। अगर कोई ऐसा लफ्ज मौला जो तेरी शान के खिलाफ हो, हाजरीन की दिलाजारी का बायस बना हो, या तेरे प्यारों की शान के खिलाफ हो, मौला अपने हबीब के कदमैन शरीफैन का सदका दरगुजर फरमा, मौफी अता फरमा, और हम सबको मरने से पहले पहले कब्र की हशर की तैयारी की तौफीक अता फरमा। आमीन वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।